चलो चुपचाप कमरे में चला जाता हूँ। ओए चिंटू के बच्चे कहाँ जा रहा है? अरे अब क्या करूँ, पकड़ा गया मैं तो। ये देखो न्यू रोबोट, अगर झूठ बोलोगे तो पकड़ा जाओगे। अब जल्दी बताओ अभी कहाँ से आ रहे हो? मम्मी मैं तो ट्यूशन से पढ़ के आ रहा हूँ। नहीं, मैं तो दोस्त का नोटबुक लेने गया था। अरे मम्मी, लगता है ये रोबोट झूठ बोलता है, खराब है। ये रोबोट झूठ नहीं बोल सकता क्योंकि ये रोबोट मैं 5 लाख रुपए में लाया हूँ। अरे आप भी अभी कहाँ से आ रहे हैं? अरे जानू, मैं तो ऑफिस से आ रहा हूँ। अरे यार, मैं भी पकड़ा गया। तो चिंटू को बचाने के लिए लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में रोबोट लिख दो।